मानव, यूं कहें कि पृथ्वीवासी। वैसे तो इंसान की खोजी प्रवृत्ति यह सवाल करती रहती है कि हम कौन हैं, हमारा अस्तित्व क्या है, क्या कहीं और भी जीवन मौजूद है या हम इस अंतहीन ब्रह्मांड में अकेले हैं। इस सोच के चलते मानव ने कई खोजें की, जिसमें से एक खोज ने खास उपलब्धि हासिल की है, जिसे हम वॉयेजर 1 स्पेस प्रोब भी कहते हैं, जिसने हमारे सौर मंडल के कई राज खोल दिए हैं और कई रहस्यों को जन्म भी दिया है। आज की वीडियो वॉयेजर 1 से जुड़ी है। चलिए फिर वॉयेजर 1 की इंटरेस्टिंग जर्नी और उससे जुड़े रहस्यों के बारे में जानते हैं। वॉयेजर 1 नासा द्वारा बनाया गया एक ऐसा स्पेस प्रोब है जिसका काम हमारे सूर्य के हीलियोस्फीयर के बाहर, हीलियोस्फीयर यानी जहां तक सूर्य के पार्टिकल्स पहुंचते हैं, या ये कहें कि सूर्य का चुंबकीय क्षेत्र आता है, उसके बाहर के सौरमंडल की खोज करना और इंटरस्टेलर स्पेस की अनदेखी दुनिया को एक्सप्लोर करना। इंटरस्टेलर स्पेस दो तारों के बीच की वो खाली जगह होती है जहां किसी भी चीज का कोई प्रभाव नहीं होता। यह धूल और गैस का एक विशाल इलाका होता है। वॉयेजर मिशन में दो स्पेसक्राफ्ट भेजे गए थे, वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2। वॉयेजर 1 को 5 सितंबर सन 1977 के दिन वॉयेजर 2 से 16 दिन बाद लॉन्च किया गया था। वॉयेजर 1 मानव जाति द्वारा बनाई गई सबसे दूरी पर स्थित इकलौती वस्तु है। नासा की रिपोर्ट के मुताबिक वॉयेजर 1 21 जनवरी सन 2002 में पृथ्वी से 23.307 बिलियन किलोमीटर की दूरी पर है। बस आप इतना समझ लीजिए कि ये दूरी इतनी है कि आप पृथ्वी से हमारे सबसे दूरी वाले ग्रह नेपच्यून तक 5 बार आ जा सकते हैं। वॉयेजर 1 का मिशन सौर मंडल के ग्रहों और उनके उपग्रहों के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी प्राप्त करना था। उसने ये काम बखूबी किया। सन 1979 में वॉयेजर 1 ने जुपिटर यानी बृहस्पति ग्रह की रिंग की खोज की, जो उसके चारों ओर बनी हुई थी। साथ ही उसने थीबस, मैटिस, यूरोपा और गैनीमेड, जुपिटर के इन 4 चांदों के बारे में भी पता लगाया। उसके बाद सन 1980 में वॉयेजर 1 शनि ग्रह के पास पहुंच गया। वहां उसने शनि ग्रह की जी रिंग का पता लगाया और एफ रिंग में 2 चांद, प्रोमीथियस और पेंडोरा का भी पता लगाया। वैज्ञानिकों की सबसे ज़्यादा रुचि वाले चांद टाइटन की तस्वीरें और जानकारी भी वॉयेजर 1 द्वारा ही मिली थी। अब यहीं वॉयेजर 1 का मिशन पूरा हो चुका था। अब आप ये कहेंगे कि यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो जैसे ग्रह तो अभी बाकी हैं। असल में बाकी बचे ग्रहों के लिए वॉयेजर 2 को लॉन्च किया गया था। बात करें वॉयेजर 1 की, तो अब उसे एक अनजान मिशन की तरफ जाना था। एक ऐसा एक तरफा सफ़र जिसका कोई अंत नहीं था, और आगे क्या होगा इसका अंदाज़ा लगाना भी मुश्किल था। वॉयेजर 1 अब सौर मंडल के बाहर जाने वाला था और इंटरस्टेलर स्पेस के रहस्यों का पता लगाने वाला था। अगस्त सन 2012 में वॉयेजर 1 हीलियोस्फीयर को पीछे छोड़कर हीलियोपॉस तक पहुंच गया है। हीलियोस्फीयर वो जगह है जहां तक हमारे सूर्य का प्रभाव होता है, और जहां से प्रभाव खत्म होता है उस जगह को हीलियोपॉस कहते हैं। वॉयेजर 1 से एक संदेश आने जाने में 38 घंटे लग जाते हैं, वो भी तब जब ये ट्रांसमिशन रेडियो वेव्स के जरिए होता है। सबसे दिलचस्प बात यह है कि आज 45 सालों बाद भी ये सही से काम कर रहा है और पृथ्वी तक ब्रह्मांड के राज पहुंचा रहा है। वॉयेजर मिशन में एक 12 इंच के कॉपर फोनोग्राफ रिकॉर्ड को भी रखा गया था, जिसमें हमारी आकाशगंगा, हमारे सूर्य, हमारी मौजूदा स्थिति और कई भाषाओं में संदेश भी दिए गए थे, ताकि अगर कहीं जीवन मौजूद है तो उन्हें मानव जाति के अस्तित्व के बारे में पता चल सके और वो हमें ढूंढ सके। अगर इस रिकॉर्ड को किसी चीज़ से कोई नुकसान न पहुंचे तो यह 1 अरब सालों से ज़्यादा समय तक सुरक्षित रह सकता है। वॉयेजर 1 ने हमारे सौर मंडल के बाहर से आ रही एक ऐसी रहस्यमयी आवाज़ जिसने वैज्ञानिकों के होश उड़ा रखे हैं, उसका पता लगाया है। ये आवाज़
बहुत ही लो फ्रिक्वेंसी में हम के साउंड में आ रही है। वॉयेजर 1 ने जब सौरमंडल के बाहर कदम रखा तब उसने वहाँ गैसों में होने वाली गड़बड़ी का पता लगाया जो बाहरी अंतरिक्ष में हो रही थी। इस दौरान उसने लगातार हम जैसी आवाज़ को पृथ्वी पर ट्रांसमिट किया। वैज्ञानिकों को यह पता नहीं चल रहा है कि ये आवाज़ कहाँ से और किस वजह से आ रही है। इस विषय को लेकर अलग अलग मत दिए गए हैं। कई लोग कहते हैं ये तारों द्वारा पैदा हुए थर्मल वाले प्लाज्मा के वाइब्रेशन के कारण हो रहा है, जिस कारण ये आवाज़ आ रही है। तो कोई कहता है ये हमारी पड़ोसी आकाशगंगा से परे ब्रह्मांड का शोर है, तो कोई इन्हें एलियन गतिविधियां बताता है। पर कोई भी इस हम आवाज़ के आने का सही अंदाज़ा नहीं लगा पाया है। असल में सोचने वाली बात यह है कि अंतरिक्ष में हवा मौजूद नहीं है, जिस वजह से आवाज़ की फ्रीक्वेंसी बहुत लो हो जाती है। पर वॉयेजर 1 करोड़ों किलोमीटर दूर जाने के बाद भी उस हम आवाज़ को रिकॉर्ड कर पा रहा था। अगर वहाँ कोई हवा मौजूद नहीं थी तो वॉयेजर 1 कैसे आवाज़ रिकॉर्ड कर पा रहा था? ये रहस्य आज भी नहीं सुलझा है कि ये कैसे हो रहा था। हालांकि वैज्ञानिकों के मुताबिक वॉयेजर 1 का ईंधन अब खत्म हो रहा है। वैज्ञानिकों की माने तो सन 2025 तक ही वॉयेजर 1 हमारे संपर्क में रहेगा और उसके बाद वो अपने सारे उपकरण बंद कर देगा और अंतरिक्ष की गहराइयों में खो जाएगा। इसी उम्मीद से कि कभी कोई अलग ग्रह पर मौजूद सभ्यता उसे ढूंढ पाए, जिससे उनको हमारे अस्तित्व का पता चल सके और वो हमसे संपर्क कर सके। वॉयेजर 1 की अंतहीन यात्रा का ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल बियॉन्ड बिलीफ को सब्सक्राइब करें। आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। धन्यवाद।